दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि आज के समय में सभी घरों में अलार्म घड़ी तो होती है सुबह जल्दी उठाने के लिए। लेकिन कभी आपने सोचा है कि पहले के समय में अलार्म क्लॉक नहीं थी तो कैसे लोगों को उठाया जाता था। दोस्तों जो आपकी स्क्रीन पर वीडियो दिख रही है वे ब्रिटेन में लोगों को उठाने के लिए नौकर को रखा करते थे। वे बांस के डंडे से अपने कस्टमर की खिड़कियों पर इस तरह बजाते थे, उसको जब तक बजाते थे जब तक कस्टमर जाग ना जाएगा। उस टाइम लोगों को उठाना भी एक नौकरी हुआ करती थी गाइस। वीडियो में कुछ नया जाना हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर लेना।